इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कपगान एलएच सिरप के बारे में। दोस्तों, इस 100 ml के पैक में आता है। इसमें लिबोसाल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सिल और गुआफेंसिन पाया जाता है। दोस्तों, ये लीची फ्लेवर में है। अब जान लेते हैं इसके यूज के बारे में। दोस्तों, इसका यूज सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी व खांसी के साथ सांस फूलना जैसी समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। दोस्तों, इसका जो एडल्ट डोज है वो 10 ml दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। इसके अलावा आप अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार भी इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आप लोगों की जानकारी के लिए बनाया जा रहा है। कृपया आप लोग किसी भी दवा का यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।